तीन दोस्त और एक खामोश नदी पहाड़ों के बीच एक छोटी सी घाटी थी। वहां ना कोई शहर था न कोई शोर, बस एक पतली सी नदी थी और बहुत सारी शांति। उसी घाटी में रहते थे तीन दोस्त। भोलू, एक बड़ा लेकिन बहुत ही नरम दिल वाला भालू। चीकू, एक चालाक और तेज दिमाग वाली लोमड़ी। और मीरा, एक छोटी सी नीली चिड़िया जो सब कुछ ध्यान से देखती थी। तीनों बचपन से साथ थे। हर सुबह नदी किनारे मिलते, खेलते, हंसते और शाम होते ही अपने अपने घर लौट जाते। उनकी दुनिया छोटी थी लेकिन पूरी थी। एक सुबह मीरा घबराई हुई उड़कर आई। उसकी आवाज में डर था। भोलू, चीकू, नदी आज बहुत शांत है। तीनों तुरंत नदी के पास पहुंचे। पानी बह तो रहा था लेकिन बहुत धीमा, जैसे नदी थक गई हो। भोलू ने अपना पंजा पानी में डाला और बोला, ठंडी है लेकिन बह नहीं रही। चीकू ने दूर पहाड़ों की तरफ देखा और कहा, ऊपर कहीं कुछ बदला है। लेकिन क्या बदला था ये कोई नहीं समझ पाया। दिन बीतते गए, नदी धीरे धीरे पतली होती गई। पेड़ मुरझाने लगे, घास सूखने लगी और मछलियां दिखनी बंद हो गई। भोलू उदास हो गया। वह बोला, अगर नदी नहीं रही तो ये घाटी भी नहीं रहेगी। चीकू परेशान था। अगर पानी खत्म हो गया तो हम कहां जाएंगे? लेकिन मीरा चुप थी। वह बस नदी को देखती रहती, जैसे कोई आवाज सुनने की कोशिश कर रही हो। एक शाम मीरा अकेले उड़ गई, ऊपर, बहुत ऊपर, पहाड़ों की तरफ। वह वहां पहुंची जहां से नदी शुरू होती थी और तभी उसने देखा एक बड़ा पत्थर नदी का रास्ता रोक कर खड़ा था। पानी उसके पीछे फंसा हुआ था। मीरा ने धीरे से कहा, नदी बीमार नहीं है, बस फंस गई है। और वह तुरंत वापस लौट आई। मीरा ने सब कुछ भोलू और चीकू को बताया। भोलू बोला, तो हम पत्थर हटा देंगे। चीकू ने हंसते हुए कहा, इतना बड़ा पत्थर, यह आसान नहीं है। लेकिन भोलू पहले ही चल पड़ा था। चीकू भी उसके साथ हो लिया और मीरा ऊपर से रास्ता दिखाने लगी। तीनों पहाड़ तक पहुंचे। भोलू ने पूरी ताकत से पत्थर को धक्का दिया लेकिन पत्थर नहीं हिला। तभी चीकू ने सोचा और छोटे छोटे पत्थर हटाने लगा। मिट्टी खोदने लगा ताकि पानी का रास्ता बन सके। मीरा ऊपर से कहती रही, इधर थोड़ा और, बस थोड़ा। तीनों थक गए थे लेकिन किसी ने हार नहीं मानी। अचानक टप, एक बूंद नीचे गिरी, फिर दूसरी, फिर तीसरी और अचानक पानी ने रास्ता बना लिया। नदी फिर से बहने लगी, तेज नहीं लेकिन जिंदा। भोलू जमीन पर बैठ गया और मुस्कुराया, हम कर पाए। चीकू हंस पड़ा, तीन जानवर और एक पूरी नदी। मीरा खुशी से उड़ते हुए बोली, कभी कभी दुनिया को बचाने के लिए दोस्ती ही काफी होती है। कुछ ही दिनों में घाटी बदल गई। पेड़ फिर से हरे हो गए, मछलियां वापस आ गईं और नदी फिर से गाने लगी। तीनों दोस्त फिर से रोज मिलने लगे, खेलते, हंसते, लेकिन अब वे अपनी घाटी का ध्यान भी रखते थे। एक शाम आसमान सुनहरा था और नदी चमक रही थी। भोलू, चीकू और मीरा साथ बैठे थे। भोलू बोला, हम बड़े नहीं हैं। चीकू मुस्कुराया, लेकिन हमारी दोस्ती बड़ी है। मीरा आसमान में उड़ गई और धीरे धीरे स्क्रीन पर शब्द उभरे, जब दिल एक साथ बहते हैं तो सूखी हुई नदियां भी लौट आती है।